Hi friends. So now first we'll take the prayer. Ya Devi Sarva Bhutesu Shakti Rupena Sansitha Namastasai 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 Namo Namaha. सभी लोगों को नवरात्रि की शुभकामनाएं. सो आज हम CBSE क्लास 9th चैप्टर 7 एक्सरसाइज 7.1 का 8 क्वेश्चन लेंगे. 8 क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे. सो एक्सरसाइज 7.1 क्वेश्चन नंबर 8 दिस इज 7.1. In right angle ABC, right angle at C, A, B और C, right angle at C, ये C के ऊपर कितना right angle है, मतलब angle ACB equal to 90 degree, question given, right? And then M is the midpoint of hypotenuse AB, और M जो है hypotenuse जो AB है उसका midpoint है, इसका मतलब क्या है? AM equal to MB. AM equal to MB. AM equal to MB. And C is joined to M. और C को हमने क्या? M से join किया. And produce to point A point D such that DM equal to CM. और यहाँ से हमने इसको join किया और इसको कहाँ तक आगे बढ़ाया? कि वो कैसा है? CM equal to DM. CM और DM same है ना? Then join to point B so that first one then to prove. अब हमारे पास एक और चीज दी है CM equal to MB. Then to prove. First to prove क्या है? To prove. First to prove. AMC congruent BMB. AMC. Triangle AMC congruent triangle BMD. B, M and D. So, proof. हम यहीं proof कर देते हैं. First, जो proof करना है वही triangle लेंगे. AMC and BMD. ये AMC and BMD triangle. ठीक है? So, now, in triangle AMC and triangle BMD. So, question given DM equal to MC, right? Given. Question given. And, और क्या दिया है हमारे पास? This angle equal to this vertically angle opposite vertically opposite angle are equal. So BMD, BMD, BMD मतलब this angle equal to this AMC, AMC because vertically opposite angles are equal. ये आप पूरा लिखिएगा, ठीक है? मैं शॉर्ट में लिख देता हूँ. Vertically opposite angles are equal. And एक और साइड दी है BM equal to AM. क्वेश्चन गिवन BM equal to AM गिवन, right? By side SAS side angle side SAS triangle AMC congruent triangle BMD hence proof, right? First proof. Then second, DBC is a right angle, DBC is a right angle. So first by CPCT हम by CPCT हम इसको देखते करके कि क्या है. So by CPCT by CPCT हम क्या लिख सकते हैं by CPCT? This is angle 1 and 2, this is 3 and 4. So angle 1 equal to angle 3
angle 1 equal to angle 4 and angle 2 equal to angle 3. और जब ये इक्वल है तो एंगल 1 इक्वल टू एंगल 4 है, मतलब अल्टरनेट इंटीरियर एंगल्स आर इक्वल, बोथ आर इक्वल, मतलब BD पैरेलल टू AC, देयरफॉर BD पैरेलल टू AC. एक चीज और क्लियर हो गई कि BD पैरेलल होगा AC के, जब ये और ये एंगल इक्वल है तो अल्टरनेट 1 एंड 4 तो अल्टरनेट इंटीरियर एंगल्स आर इक्वल, बिकॉज़ जब अल्टरनेट इंटीरियर एंगल इक्वल होगा मतलब ये साइड पैरेलल होगी, तभी तो ये प्रॉपर्टी अप्लाई होगी. ओके देन अब हमको क्या प्रूफ करना है, DBC इज राइट एंगल, मतलब सेकंड थिंग उन्होंने पूछा है एंगल DBC इक्वल टू 90 डिग्री. सो एंड बाय CPCD क्या हो गया, BD और AC पैरेलल हो गए, पैरेलल है तो क्या हुआ, अब ये दोनों एंगल का सम कितना होगा, 180 डिग्री होगा. देन सेम साइड एंगल है ना, तो हमने लिख दिया B, यहां पे लिख सकते हैं BD पैरेलल टू AC, देयरफॉर एंगल B प्लस एंगल C इक्वल टू 180 डिग्री, देन एंगल B प्लस C वैल्यू ऑफ C इक्वल टू 90 डिग्री, देन दिस इज 180 डिग्री, देन एंगल B इक्वल टू 90 डिग्री, सेंस प्रूफ, राइट. And then now third point, DBC, DBC congruent ACB, DBC congruent ACB, DBC triangle DBC congruent triangle ACB. अब ये तो congruent हो गई, जब ये side equal है तो हम लिख देते हैं third, next in triangle DBC एंड ट्राइंगल एसीबी, एसीबी में, एसीबी में हमने क्या किया, लिख दो बीडी इक्वल टू एसी एंड एंगल बी इक्वल टू एंगल सी ईच 90 डिग्री, राइट. एंड ये प्रूव्ड हो गया, हमने अभी हल करा था. एंड एक और चीज है, बीसी इक्वल टू BC, this is common side, CS मतलब common side, by again by SAS, triangle ADBC congruent triangle ACB as proved. Then last point, CM equal to half of AB. Then एक और point यहाँ लिख देते हैं, CM equal to half of AB, last point, CM equal to half of AB. So हमने क्या किया, CM equal to half of AB, इसके लिए हम कैसे कहां प्रूफ कर दें, चलिए हम इतनी जगह यहां ले लेते हैं. तो हमको मालूम है AB, AB equal to क्या है, AB equal to, अब वैसे भी हमने AB equal to CD, हमको लेना है AB equal to क्या क्या है, AM plus, now we can write AM plus BM, है ना. So AB equal to AM, AM equal to किसके, AM equal to MB, AM equal to MB, और अभी हमने इसमें by CPCT देखा जाए तो AB equal to क्या है, DC, दोनों equal हो जाएंगे by CPCT, या लिख भी सकते हैं by CP, CT, AB equal to CD, ये हमें मालूम है और ये इसका मिड पॉइंट है, तो ये CM किसके इक्वल होगा, CD इक्वल होगा AB के, और M मिड पॉइंट है, इसका मतलब ये और ये भी इसका मिड पॉइंट है, तो हम लिख सकते हैं AM की जगह क्या लिख सकते हैं, CM राइट कर सकते हैं, CM, एंड BM की जगह भी क्या राइट कर सकते हैं, CM, तो क्या हो गया, AB equal to 2CM, तो इसको 2 को नीचे ले आओ, 1 upon 2AB equal to CM, ये हमारे को प्रूफ करना था, क्लियर. तो देखिए आप कहां समझ में नहीं आ रहा है, मेरे ख्याल से क्लियर हो गया होगा. ओके, जहां तक हो सकता है मैं आप लोगों की हेल्प करने की कोशिश करता हूं, और
अच्छा लगता है मेरे को पढ़ाना, इसलिए मैं आप लोगों की हेल्प कर रहा हूँ। लेकिन एक रिक्वेस्ट भी आपसे है, वो ये है कि आप मेरे जो भी वीडियो है इनको सब्सक्राइब जरूर करें, ताकि मैं आपकी हेल्प आगे आने वाले वीडियो में भी कर सकूं। ओके, बाय।